أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أهلها أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين وقوله الأحسن بسم الله الرحمن الرحيم الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون صدق الله العلي العظيم। برادران ایمانی ہماری گفتگو کا سلسلہ چل رہا ہے, موضوع گفتگو تفسیر قرآن کریم سورہ بقرہ آیت نمبر 3۔ پروردگار عالم ارشاد فرماتا ہے کہ جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں اور نماز قائم کرتے ہیں, نیز جو کچھ ہم نے انہیں عطا کیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں, یہ متقین کے بعد جو اوصاف بیان ہوئے پانچ صفات متقین کی, ان میں سے کچھ صفات یہ ہیں۔ یقیمونا, یہ لفظ کسی ذمہ داری کی ادائیگی اور اس پر کاربند رہنے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ کونو قوامین للہ, یعنی اللہ کے لیے بھرپور قیام کرنے والے بن جاؤ۔ صلات, ماہرین لغت کے نزدیک لغوی معنی دعا ہے, شرعی اصطلاح میں رکوع اور سجود پر مشتمل عبادت یعنی نماز سے عبارت ہے۔ یہ امر تحقیق طلب ہے کہ لفظ صلات عربی ہے یا عبرانی۔ مفسر قرآن شیخ مسر نجفی آل اللہ مقامہ فرماتے ہیں کہ میرے نزدیک یہ عبرانی لفظ ہے اور قدیم بابلی عہد میں سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسے رکوع اور سجود پر مشتمل عبادت کے لیے استعمال کیا۔ چنانچہ عبرانی میں عبادتگاہ کو سلوتا کہا جاتا ہے اور یہودی بھی اپنی عبادتگاہ کو سلوتا کہتے ہیں۔ بعض محققین کے نزدیک بعید نہیں ہے کہ انگریزی کا لفظ سلوٹ اسی سے ماخوذ ہو, سلوٹ جو ہے صلات سے ماخوذ ہو, یہ بھی ہو سکتا ہے۔ قرآن مجید میں باری تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَلَوْلَا دَفْعُ اللَّهِ النَّاسَ بَعْضَهُمْ لِبَعْضٍ لَهُدِّمَتْ صَوَامِعُ وَبِيَعٌ وَصَلَوَاتٌ وَمَسَاجِدُ يُذْكَرُ فِيهَا اسْمُ اللَّهِ كَثِيرًا۔ اگر اللہ لوگوں کو ایک دوسرے کے ذریعے روکے نہ رکھتا تو راہبوں کی کوٹھڑیوں اور گرجوں اور عبادتگاہوں اور مساجد کو, جن میں کثرت سے اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے, منہدم کر دیا جاتا۔ بعد میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ذریعے یہ لفظ عربی میں داخل ہوا۔ چنانچہ حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام جو عبادت بجا لاتے تھے وہ رکوع اور سجود پر مشتمل تھی۔ وَعَهِدْنَا إِلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ أَن طَهِّرَا بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْعَاكِفِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ۔ اور ہم نے ابراہیم و اسماعیل پر یہ ذمہ داری عائد کی کہ تم دونوں میرے گھر کو طواف, اعتکاف اور رکوع سجدہ کرنے والوں کے لیے پاک رکھو۔ سابقہ بیان سے یہ بات واضح ہو گئی کہ لفظ صلات اصل میں حضرت اسماعیل کی رکوع و سجود والی عبادت کا نام تھا جو بعد میں دعا کے معنی میں استعمال ہونے لگا, لیکن اسلام نے اسے دوبارہ رکوع اور سجود والی عبادت ابراہیمی یعنی نماز کے لیے مخصوص کر دیا۔ رزق عطا جاری کو کہا جاتا ہے, وہ عطا جو جاری رہے اس کو رزق کہا جاتا ہے۔ الرزق یطال للعطاء الجاری, اور ينفقون نفقہ سے ہے جس کے معنی دونوں طرف سے کھلی سرنگ یا گلی, اسے ينفقون کہا جاتا ہے۔ مال ہاتھ میں آ کر خرج ہو جائے تو یہ انفاق کہلاتا ہے۔ شرعی اصطلاح میں دو رخی اختیار کرنے کو نفاق کہا جاتا ہے, جسے منافقت ہے, کیونکہ منافق دین میں ایک دروازے سے داخل ہو کر دوسرے دروازے سے نکل جاتا ہے, یا جس طرح سرنگ کے دو دانے ہوتے ہیں اسی طرح منافق کے بھی دو چہرے ہوتے ہیں۔ تو نفاق منافق یہ ایک ہی مادہ سے ہے۔ تفسیر آیات کے بارے میں فرماتے ہیں الذین یؤمنون بالغیب, ایمان امن و سلامتی سے ماخوذ ہے, کیونکہ ایمان باللہ ابدی ہلاکت سے سلامتی اور بچاؤ کا موجب ہے, یا ایمان باللہ سے قلب اور ضمیر مطمئن ہو جاتا ہے اور سکون, قلب اور ضمیر کو سکون میسر ہوتا ہے۔ پھر چونکہ ایمان کے بھی درجات ہیں, یعنی قلب کا ایمان تصدیق, زبان کا ایمان اقرار, اعضاء و جوارح کا ایمان عمل, لہٰذا کامل ایمان وہ ہوگا جو ان سب کا مجموعہ ہوگا, یعنی دل میں بھی عقیدہ ہو, تصدیق بھی کرے, اور زبان پر جاری بھی ہو, اقرار بھی کرے, اور اعضاء و جوارح کے ذریعے سے
अमल भी करे। चिनाची इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से मरवी है सल्लल्लाहु मुहम्मद अल ईमान हुवल इक़रार बिल लिसान व अक़्दुम बिल फिल क़ल्बि व अमलुम बिल अरकान। ईमान ज़बान से इकरार, दिल से तस्दीक और अज़ा व जवारिह से अमल करने से इबारत है। ग़ैब व मशहूद व महसूस की ज़िद है ग़ैब, जैसे अल्लाह ताला वही फ़रिश्तों और दीनी अकायद उसूल वगैरह का ताल्लुक मावराए महसूसात है। फ़रिश्ते यानी मावराए महसूसात है। इसी तरह अल्लाह ताला की ज़ात और दीनी अकायद के अंदर जो असमत के हम कायल हैं, अम्बिया किराम की असमत या इमाम अथारी सलाम की असमत या फ़रिश्तों की असमत, ये मावराए महसूसात है, यानी हिस में आने वाले वाली चीज़ें नहीं है। इन पर ईमान लाना और इन्हें तस्लीम करना ही ईमान बिलग़ैब है। ईमान बिलग़ैब का मतलब यानी गैर महसूसात पर ईमान रखना, ये ईमान बिलग़ैब है। और इल्हादी नज़रियात रखने वाले वालों के नज़दीक सिर्फ उन उमूर पर ईमान लाना दुरुस्त है जो महसूस, मादी और काबिल तजर्बा हो। गैर महसूसात, मावराए महसूसात जो यानी चीज़ें हैं, उन पर ईमान लाना उनके नज़दीक ज़रूरी नहीं है जो इल्हादी है। मावराए महसूसात चूँकि तजर्बे के दायरे से बाहर है, इसलिए उन पर ईमान लाना दुरुस्त नहीं, हालांकि उनका ये नज़रिया बातिल है। अव्वलन उनका इस्तदलाल ख़ुद गैर हिस्सी और गैर तजर्बी है। जो दलील जो पेश कर रहे हैं वो ख़ुद गैर हिस्सी और गैर तजुर्बाती है। अगर गैर महसूस उमूर की कोई हकीकत नहीं है तो ये दलील ख़ुद फासिद है। सानियन दूसरी दलील ये कि गैर महसूस और गैर तजर्बाती उसूलों को तस्लीम न किया जाए तो बहुत से हकायक सरबस्ता रहेंगे, क्योंकि हिस्स व तजर्बा हर जगह कुल्ली तौर पर दलील नहीं बन सकते, बल्कि सिर्फ उन महदूद उमूर के लिए दलील बन सकते हैं जिन पर तजर्बा किया जा सकता हो। जो तजर्बे के दायरे में नहीं आते हैं उनके ऊपर ये दलील मैसर नहीं है और करामत नहीं है। सालिसन अगर मालूल से इल्लत और आसार से मुअस्सर का वजूद साबित न होता तो कोई शे साबित न हो सकता, क्योंकि आसार मशहूद होते हैं और मुअस्सर गीबत में इमारत मशहूद होती है मगर मेमार गायब है। नुकूश कदम मुशाहिदे में आते हैं जबकि राहरो नज़रों से ओझल भी हो जाते हैं, यानी जो रास्ते पर चलने वाला है वो हो सकता है रास्ते से ओझल भी हो, लेकिन नुकूश जो है ये मौजूद होते हैं। एक जगह पर मसलन ऊँटों के जो सुम है, पैरों के निशानात मौजूद है, निशानात तो मौजूद है लेकिन ख़ुद जो राहरो है जो यहाँ से गुज़र कर चला गया है वो मौजूद नहीं है। राबियान सिर्फ हिस व तजर्बा ही दलील वजूद है तो मुल्हिदीन को मावराए हिस पर नफियन व इस्बातन कोई नज़रिया कायम ही नहीं करना चाहिए, जैसे कि ये नज़रिया कायम कर रहा है। चूँकि अगर सिर्फ तजर्बा दलील हो तो गैर तजर्बी बात न तो मावराए हिस के इस्बात के लिए दलील है और न नफ़ी के लिए दलील बन सकता है, लिहाजा वो मावराए हिस की नफ़ी नहीं कर सकते, हालांकि ये लोग मावराए हिस की नफ़ी करते हैं। इस तरह ये लाशौरी तौर पर मावराए हिस में कदम रखते हैं, मानते भी नहीं हैं और दलील के तौर पर मावराए हिस को ही पेश करते हैं, अगरचि इसकी नफ़ी के लिए ही सही। अगर हिस व तजर्बे के हदूद से निकल जाते हैं और ये उनकी तरफ से मावराए हिस का आमली एतराफ़ है, मुख्तसर ये कि मादा परस्त का मुज़तरिब और गैर मुतमइन ज़हन मावराए हिस को समझने से कासिर है, यानी उसके अंदर ये काबिलियत नहीं है कि वो मावराए हिस को दरक कर सके। अंबिया किराम अलैहिस्सलाम की असमत को, फ़रिश्तों को, इसी तरीके से परवरदिगार आलम की ज़ात को दरक करने की सलाहियत उन मादा परस्तों के अंदर नहीं है, जिसकी वजह से वो अपनी सलाहियत पर पर्दा डालने के लिए वो अकीदे को ही मादियात के अंदर मुनहसर करते हैं, मादियात के अलावा जो मावराए हिस हैं उसका इनकार करते हैं। क्योंकि पुरसकून झील ही आबरोए कोह के सही खदोखाल को मुनअक्स करती है। झील का पानी ठहरा हुआ हो, मुतमइन हो, तो वहाँ पर अतराफ में मौजूद जो सरसब्ज शादाब जगह है उनकी तस्वीर मुनअक्स होती है, जबकि एक मुज़तरिब और मुतलातिम झील अपने इर्द गिर्द के दिलकश मनाजिर की अक्कासी करने से आजिज़ होती है।
झील के अंदर इत्मीनान मौजूद नहीं है, झील का पानी ठहरा हुआ नहीं है, तो आप उसके अंदर अतराफ़ के जो हसीन मनाजिर है उसके अक्स को उसके अंदर देख नहीं पाएंगे, क्योंकि वो ख़ुद तलातुम का शिकार है, तो वो किसी और के अक्स को उसके अंदर दिखाना उसके लिए मुमकिन नहीं है। ईमान बिल्लाह के फितरी होने पर आइंदा गुफ्तगू होगी। इसी तरह फरमाते हैं वयुकीमून सलाह, नमाज दीन का सुतून मेराज मोमिन, जो ला तत्रुक बेहालिन, किसी हालत में भी नहीं छोड़ी जा सकती। बीमार है तो भी बीमारी के आलम में पढ़नी है, खड़े होकर नहीं पढ़ सकता है तो बैठकर पढ़ना पड़ेगा, और बैठकर नहीं पढ़ सकता तो लेट कर भी नहीं पढ़ सकता तो इशारों से, यानी हर हालत में इसकी अदायगी ज़रूरी है। फ़ैन कबिलत कबिल मा सिवाह वैन रुद्दत रुद्द मा सिवाह, अगर नमाज कबूल हुई तो दीगर इबादतें भी कबूल हो जाएंगी, और अगर ये रद्द हो गई तो दीगर इबादत भी मुस्तरद हो जाएंगी। यहाँ कुरान मजीद में लफ्ज़ इकामा इस्तेमाल हुआ है, मोमिनीन व मुत्तकीन नमाज कायम करते हैं, ये नहीं फरमाया कि नमाज अदा करते हैं, नमाज कायम, नमाज कायम करना और है, नमाज अदा करना और है। लफ्ज़ इकामा इज्तमाई ज़मादारों के लिए इस्तेमाल होता है, अन अकीमुद्दीन वला ततफर्रको, दीन पर कायम रखना और इनमें तफरुका न डालना, और इसी तरीके से वकीमुल वज़्न बिलक़िस्त वला तुख़सिरुल मीज़ान, इंसाफ के साथ वज़न को दुरुस्त रखो और नाप तोल में कमी न करो। लिहाजा इकामत सला इनफरादी से ज़्यादा इज्तमाई फरीज़ा है। नमाज को कायम करना, एक बंदा ख़ुद अकेला नमाज पढ़ रहा है तो वो नमाज अदा कर रहा है, लेकिन एक बंदा नमाज पढ़ने के साथ साथ इज्तमाईत के लिए कोशिश कर रहा है, जमात खड़ी कर रहा है मसलन, या मुआशरे में नमाज को कायम, नमाज के यानी नमाज के तरगीब के लिए काविश कर रहे, कोशिश कर रहे हैं, तो ये इकामा सलात के ज़ुमरे में आता है। इज्तमाई फ़र्ज़ मुसलमानों पर वाजिब है कि वो एक नमाजी मुआशरा कायम करें, ख़ुद नमाजी बनना और है, मुआशरे को नमाजी बनाना, ये क़याम नमाज, पूरे मुआशरे को नमाजी बनाना, नमाज को कायम करना इज्तमाई तौर पर, यानी एक इज्तमाई फ़ैल को अंजाम दे रहा है। एक बंदा सिर्फ ख़ुद अपनी नमाज पढ़ रहा है तो ये नमाज की अदायगी है, लेकिन नमाज का क़याम नहीं है। जो फहशा और मुनकरात से पाक हो, ऐसा मुआशरा हो। चनांचे एक और आयत में इस बात की तरफ इशारा किया गया, हुकूमत इस्लामी के क़याम का एक अहम मकसद इकामाए सलात है। अल्लज़ीन इमकन्नाहुम फिल अर्दी अकामुस्सला, ये वो लोग हैं जिनको हमने रियासत दी, जिनको हमने इक्तदार दी, तो वो नमाज कायम करेंगे, यानी इक्तदार का मकसद मुआशरे को नमाजी मुआशरा बनाना, मुआशरे को इलाही मुआशरा बनाना। इक्तदार का मतलब ये नहीं है कि अपने बैंक बैलेंस बढ़ाना, रिश्तेदारों को संवारना, रिश्तेदारों को यानी माल व मता से उनके घरों को भरना, ये नहीं है, बल्कि इक्तदार का मतलब इक्तदार पर आने के बाद उसकी ज़िम्मेदारी बनती है कि वो इलाही अकदार के लिए जद्दोजहद करे, नमाज को मुआशरे को नमाजी मुआशरा बनाने के लिए कोशिश करे, मुआशरे को कुरानी मुआशरा बनाने के लिए कोशिश करे। ये इज्तमाई मसाइल है। ज़ाहिर है कि इनफरादी नमाज का क़याम इक्तदार के बग़ैर भी हो सकता है, नीज़ मज़कूरा आयत में बाजमात नमाज पढ़ने की तरफ भी इशारा है, यानी क़याम का मतलब बाजमात नमाज पढ़ना है। इनफरादी नमाज के लिए अदायगी होती है, इकामत नहीं होती। इकामत यानी कायम करना, एक इज्तमाईत के साथ जमात के साथ नमाज पढ़ना है। वमिम्मा रज़क़नाहुम युन्फ़िकून, मोमिन आबिद और मुत्तकी इंसान इज्तमाई ज़िंदगी और इक्तसादी जद्दोजहद से अलग थलग नहीं रह सकता। दुश्मनान इस्लाम के नज़रियात के बरअक्स मजहब अफियुन नहीं, बल्कि मजहबी इंसान मुआशरे का फ़आल रुकन है। इन्फाक और फयाजी एक कायनाती निज़ाम है, सूरज अपनी शुआओं से